अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, कैसे हो आप सब। मैं अब्दुल्ला और आप देख रहे हैं अब्दुल्ला ऑटो इलेक्ट्रिशियन यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप सब भाई हैर हरीस होंगे। तो अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक आपको इसी तरह हैर हरीस से रखे, आपके लिए सानियाँ पैदा करे, आपको सानियाँ तकसीम करने की तौफीक अता फरमाए। ये जो गाड़ी है लेक्सिस गाड़ी है, गाड़ी क्रेन पे आई है, गाड़ी करंग की नहीं कर रही। ये आपके सामने है, गाड़ी करंग की नहीं कर रही, सेल्फ ही नहीं ले रही गाड़ी। तो ये मसला है गाड़ी में। आज इस फॉल्ट को इस वीडियो में क्लियर करेंगे, पॉइंट टू पॉइंट चीज़ों को चेक करेंगे हमारा कहाँ पे मसला है। बैटरी में मसला है, सेल्फ में मसला है, वायरिंग में मसला है, या किसी और जगह में मसला है। तो सबसे पहले पॉइंट 1 में हमने चेक करना होता है इसकी बैटरी सही है कि नहीं, वीक तो नहीं है। इसकी कंडीशन से पता चल रहा है कि बैटरी बिल्कुल नहीं है। तो मल्टीमीटर से चेक करते हैं 12 वोल्ट पे रख के इसको कि कितने वोल्ट शो कर रहा है, इसके अंदर कितनी करंट स्टोर है। तो 12.46 वोल्टेज दिखा रहा है, इसका मतलब है बैटरी हमारी 100% ओके है। तो अब पॉइंट 2 में हमने सबसे पहले इसकी स्टार्टिंग की जो रिले है ST लिखा हुआ है, ये देख सकते हैं। ST का मतलब है स्टार्टिंग। इसकी रिले के 4 कनेक्शन हैं, वो हमने चेक करने हैं। पहले रिले को निकाल लेते हैं। ये इसकी लोकेशन है। इसकी रिले की 4 पिन है। एक नंबर जो पिन है उसमें बैटरी की 12 वोल्ट करंट आएगी। जो 2 नंबर पिन है उसमें जैसे ही हम अंदर से करंट करेंगे, सेल्फ मारेंगे, उसके अंदर करंट आएगी। जो 3 नंबर पिन है उसमें ग्राउंड आएगा। जो 4th नंबर पिन है वो आउटपुट सप्लाई की है, जो सीधा सेल्फ पे जा रही है। अब इसके कनेक्शन चेक करते हैं। तो यहाँ पर रख लेते हैं। तो मल्टीमीटर की एक प्रोग हमने माइनस पे लगा दी है। दूसरी प्रोग से पहले हम बैटरी की करंट चेक करते हैं। ये देख सकते हैं इसमें करंट आ रही है, लेकिन वोल्टेज 9 वोल्ट दिखा रहा है। तो ये अंदर से वो सेल्फ मार रहा है, करंट कर रहा है। मारो। इसका मतलब है हमारी अंदर से करंट आ रही है। एक ये वाली है और एक ये वाली है। ठीक है, इसका अब ग्राउंड भी चेक कर लेते हैं। ग्राउंड भी सही आ रहा है, मतलब 2 करंटें भी आ रही हैं सही। ये हमारी सीधा जा रही है, ये वाली जो पिन है ये हमारी सीधा स्टार्टर मोटर पे जा रही है। तो अब इसको हम यहाँ से सेल्फ लगा के देखते हैं हमारा सेल्फ लग रहा है कि नहीं। एक पॉजिटिव पे वायर लगाएंगे, एक हम सीधा इस पे लगाएंगे। ये वायर हमारी जो है रिले की जो पिन है ये सीधा सेल्फ पे जा रही है। अगर यहाँ से डायरेक्ट भी सेल्फ नहीं लगेगा तो फिर हमें समझ जाना चाहिए हमारे सेल्फ में मसला है। अगर तो सेल्फ लग गया तो फिर ये हमारी रिले में मसला होगा। इस तरह पॉइंट टू पॉइंट चीज़ों को चेक करेंगे तो फॉल्ट इंशाल्लाह क्लियर हो जाएगा। नहीं डायरेक्ट पिन लगा नहीं भाई। तो इसका मतलब है हमारे सेल्फ में मसला है। यहाँ पे इसको सेल्फ लगना चाहिए, नहीं लग रहा, ये देखें। ओके, सेल्फ खोलो इसको। तो सबसे पहले बैटरी खोलनी होती है, बैटरी को खोल लेते हैं। ये जो इसका एयर फिल्टर वाला बॉक्स है इसको भी फटाफट खोल लेते हैं। फिर मैं आपको इसके सेल्फ की लोकेशन बताता हूँ, इसकी लोकेशन कहाँ पे है। तो मल्टीमीटर को हमने कंटिन्यूटी पे सेट कर लिया। ये वायर है इसकी सेल्फ की, ये वायर रिले से सीधा जा रही है हमारी। ये सेल्फ लगा हुआ है इसका, ये आप देख सकते हैं। ये बीफ की आवाज़ आ रही है आपको साउंड की, तो इसका मतलब है वायर हमारी सही है। अगर आपकी वायर टूटी होगी तो ये यहाँ पे कंटिन्यूटी नहीं बोलेगी, इसका मतलब है वायर सही है। अब सेल्फ को हम फटाफट खोल लेते हैं। खोलो सेल्फ। तो ये आप देख सकते हैं सेल्फ हमारा बाहर आ गया। ये इसका सेल्फ है, इसको फटाफट ओपन करते हैं और रिपेयर करते हैं। तो इसके 8 नंबर के 2 लंबे बोल्ट होते हैं, इन दोनों को पहले खोल लेते हैं। खोलने के बाद अंदर देखते हैं क्या मसला है। ये इसका ऊपर एक लॉक होता है, इसको आप स्क्रू ड्राइवर से पेचकस से निकालें। उसके बाद इसका जो कवर है इसको आप आसानी से निकाल सकते हैं। तो इसको फटाफट खोलते हैं और देखते हैं अंदर क्या मसला मसाइल है इसमें। तो ये आप देख सकते हैं इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा कचरा है। ये कचरा इसका कार्बन, जब भी आपके घिस जाएंगे, ज़्यादा सल्फ़ आप यूज़ करोगे तो इसके कार्बन अक्सर औक़ात ख़राब हो जाते हैं और आर्मेचर भी ख़राब हो जाता है।
तो ये कार्बन की आप कंडीशन देख सकते हैं, 2 नॉर्मल हैं और 2 बिल्कुल ख़राब हो गए हैं। और ये इसका आर्मेचर है, ऊपर आप देख सकते हैं पूरा ब्लैक हो गया हुआ। इसको भी चेक करना है ये शॉर्ट तो नहीं हो गया हुआ, और ये सारा इसका कचरा है। तो सबसे पहले मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी पे सेट कर लेना है। तो इसकी हमने कंटिन्यूटी चेक करनी है, शॉर्ट तो नहीं है। एक प्रोग हमने लगा देनी है इसकी आर्मेचर कोर पे, और दूसरी वायर हमने कॉपर की, जो ये आपको धंधे नज़र आ रहे हैं, इस पर आपने चेक करना है कहीं पे शॉर्ट तो नहीं है। जहाँ पे शॉर्ट होगा तो आपका आर्मेचर शॉर्ट है। तो ये न्यू वाली कार्बन प्लेट है, इसको फटाफट हम फिक्स करते हैं। सबसे पहले हम आर्मेचर को अच्छे तरीके से ऊपर से क्लीन करते हैं। ये जो इसको आपके कट नज़र आ रहे हैं, तो ये कट को जो धंधे हैं इसको अच्छे तरीके से क्लीन करते हैं। इसके ऊपर हमारे कार्बन चलते हैं, जो सल्फ़ की कार्बन प्लेट है वो इसके ऊपर लगेगी। तो अब इसको फटाफट हम दबा के फिक्स करते हैं, और उसके ऊपर एक छोटा जो लॉक पहले वीडियो के शुरू में खोला था उसको लगा लेते हैं। और ये 3 गरारियाँ होती हैं छोटी, इनको फटाफट फिक्स कर लेते हैं। और उसके बाद ये हम इसकी जो बॉडी है उसको साथ लगा देते हैं। ये हमारी फिक्स हो गई। अब इस वायर को भी लगा लेते हैं। तो इसको फटाफट फिक्स करते हैं। फिक्स करने के बाद इसको गाड़ी में लगाते हैं, और लगाने के बाद चेक करते हैं हमारा जो सल्फ़ है वो सही हुआ है कि नहीं। तो सल्फ़ हमने लगा दिया है। तो अभी इसको हम चेक कर लेते हैं डायरेक्ट लगा के। सल्फ़ हमारा लग रहा है, यहाँ से नहीं लगाना, बैटरी लगाओ पहले। बस ओके, बैटरी हमने ये लगाई है। तो यहाँ से हम डायरेक्ट मार रहे हैं। तो यहाँ से इससे भी मारो ज़रा रिले से, इधर से भी सल्फ़ मारो। ये पिन लगा दी, ठीक है। यहाँ से भी हम ये पहले वाली, ठीक है दोस्तों, ओके। तो हमारा सल्फ़ भी रिपेयर हो गया, जो मसला था वो अल्हम्दुलिल्लाह क्लियर हो गया। अब मुकम्मल फ़िक्स कर लेते हैं। फ़िक्स करने के बाद अंदर जाके हम स्टार्ट करते हैं और चेक करते हैं। गाड़ी मुकम्मल बाहर से फ़िक्स कर दी है। तो अब इसको हम करंट करते हैं और देखते हैं कि करंट कर रही है कि नहीं। मारा सल्फ़, ये सल्फ़ माना, ये गाड़ी अल्हम्दुलिल्लाह स्टार्ट हो गई। ये बंद की, ये गाड़ी स्टार्ट हो गई। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों वीडियो अगर पसंद आई है वीडियो को लाइक कर दें, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।